राज्य सरकार के निर्देश पर आज मेगा मार्क ड्रिल आपदा प्रबंध के तहत जागरूकता एवं राहत बचाव कार्य पर आयोजित कार्यशाला का आयोजन राजकीय डिग्री कॉलेज इंदौरा के मैदान में किया गया। इंदौरा प्रशासन की ओर से इंदौरा के सरकारी कॉलेज के भवन को आपदा का शिकार बनाया गया और उसको मद्देनजर रखते हुए राहत एवं बचाव कार्य किए गए। इंदौरा के उपमंडलीय अधिकारी गौरव महाजन, तहसीलदार ज्ञानचंद ठाकुर, थाना प्रभारी इंदौरा सुरेंद्र सिंह धीमान के साथ साथ विभिन्न विभागों के अधिकारी और कर्मचारी इस मेगा मार्क ड्रिल में उपस्थित रहे। आज डिग्री कॉलेज इंदौरा में आपातकालीन स्थिति को बनाया गया, जिसे हमने स्टेज एरिया का नाम दिया था, और एक हमारा जो इंसिडेंस रिस्पांस सिस्टम है वो इस पर कैसे कार्य करेगा, हमारी कार्य प्रणाली किस तरह से इस पर कार्य करेगी अगर कोई भी आपदा आ जाती है, तो उसके बारे में एक मॉक ड्रिल रखी गई थी, जो कि मैं समझता हूँ कि हमारे जो सहयोगी थे, होमगार्ड से SHO साहब थे, इन्होंने बहुत ही मुस्तैदी से इसमें जो है क्विक काम किया। प्लस जो मेडिकल की टीम भी थी, उनकी भी एम्बुलेंस वगैरह जो है मौके पर आ गई थी। तो आज एक अच्छा हमारा कार्यक्रम हुआ है और हम कोशिश करेंगे, प्रयास करेंगे, कोई भी आपदा अगर हमें यहाँ पर हिट करती है तो हम शीघ्र जो है लोगों को रिलीफ पहुँचाने में कामयाब होंगे। एन स्टार न्यूज़ के लिए कांगड़ा से गगन लाल गोत्रा की रिपोर्ट।